एक शहर का आदमी एक गांव में गया। उसने देखा कि एक घर के बाहर एक बिल्ली कटोरे में दूध पी रही है। वो कटोरा बहुत ही एंटिक था। उसकी कीमत बाजार में बहुत ज्यादा होगी। उसने सोचा, देहाती इस कटोरे की कद्र नहीं जानते, इसलिए इस कटोरे में बिल्ली को दूध पिला रहे हैं। उसने पास ही बैठे उस बिल्ली के मालिक से कहा, जनाब, मुझे आपकी बिल्ली अच्छी लगी, मैं इसे 500 रुपयों में खरीद लूंगा। वैसे भी इस साधारण बिल्ली की क्या कीमत, बस मेरे घर में चूहे बहुत है, तो ये उन्हें भगा देगी। उस देहाती ने और बोला, साहब 500 बहुत कम है, हाँ मुझे आप 5000 अभी नकद दे तो बिल्ली आपकी। आदमी ने कुछ मोल भाव करना चाहा, पर वो नहीं माना। एंटिक कटोरे की लालच में उस आदमी ने उसे 5000 नगद भी दे डाले। सोचा कटोरे की कीमत तो कम से कम उससे 5 गुने ज्यादा होगी। बिल्ली को ले जाते हुए उसने अपना दांव खेला, जनाब, अब जब बिल्ली मैंने खरीद ही ली है तो आप इस दूध पिलाने के कटोरे का क्या करेंगे? ये भी मैं 50 में खरीद लेता हूँ। देहाती आदमी ने कहा, सब मिलकर ताजमहल को बेचूंगा। मारने लगा। आदमी तो चकरा गया और धीरे धीरे उनको पसीना आने लगा। क्या खास है इस कटोरे में? ने अपने अपने शर्ट उतार दिए। वो तो मुझे नहीं मालूम, नीचे मेरे लिए मतलब नहीं रखना चाहते। पिछले 2 हफ्ते से मैंने जब से कटोरे में बिल्ली को दूध पिलाना शुरू किया है, मैंने 65 बिल्लियां वहां जाकर अपने शर्ट वहां फन स्टोरी के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब मारने लगे।